तो नमस्कार, आप सभी कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि बेहतर होंगे। जैसा आप लोगों को पता है कि हमारे यहाँ सायरन म्यूज़िक एक्सपो होने वाला है 27 और 28 जून को, जो कि इसी महीना, आज तो 13 तारीख है, उसके हिसाब से 12-15 दिन कुछ बचता है। ठीक है, 27 और 28 तारीख को हमारा एक्सपो होने वाला है, शनिवार रविवार को, जो कि रिवेरा रिसोर्ट, हमारा वर्तमान में जहाँ पर दुकान है उसके थोड़ा आगे आप जाएंगे, लगभग 1 किलोमीटर, मतलब रिवेरा रिसोर्ट की दूरी बता रहा हूँ, नदी के पास जाएंगे, वहाँ पर आपको हमारा मतलब रिसोर्ट दिखना चालू हो जाएगा नदी के ऊपर जैसे आप चढ़ेंगे। तो ये जो वीडियो आज बनाकर दिखा रहे हैं, ये इस बेस के ऊपर है। ये है डुबल बेस। ठीक है, इस पे जो स्पीकर लगा हुआ है, ये 18 इंच का स्पीकर है, 18 इंच का स्पीकर है। ठीक है, और इस पे 1400 वाट का स्पीकर है। ये एक डुअल में डबल स्पीकर लगा हुआ है, और एक तो जो स्पीकर, ये जो स्पीकर आपको दिख रहा है, यही स्पीकर बस फ्रेश है इसमें पूरा डुअल में। ठीक है, जैसे ये फ्रेश कहाँ से सिद्ध होता है, जैसे देखो, ये आप इस कैप को देखोगे ना, जब कंपनी से आप नया लोगे तो इस कैप के साथ ही आपको मिलता है। और जब ये कैप को अगर रिपेयर कराएंगे ना, तो जैसे इसको देख लीजिए, ये भी फ्रेश ही था। अभी ये चेक किए, देखो स्पीकर पर्दा हिल नहीं रहा, मतलब इसका अगर रिपेयर करवाना पड़ेगा अपने को, इसको कॉइल को। ये आप ध्यान से यहाँ देखेंगे ना, तो एक कंपनी जब फिटेड आता है उस तरह का इसमें गम लगा हुआ था, तो इसको भी अपने को रिपेयर करवाना है। मतलब ये समझो, इस डुअल में आपको 3 रिपेयर मिलना है, 1 फ्रेश मिलना है। और ये डब्बा आप आगे पीछे से दिखा देते हैं। ये मैट वाला डब्बा है, पेंट वाला नहीं है, जैसे पेंट करते हैं वैसा वाला नहीं है, ये मैट वाला डब्बा है। पीछे स्पीकॉन प्लेट लगा है उसमें, लेकिन सॉकेट नहीं है, तार वाला सिस्टम है। लगभग मेरे यहाँ जो सामान आता है 70% सामान में स्पीकॉन सॉकेट नहीं रहता है, मतलब जो सॉकेट लगा रहता है वो नहीं रहता है। बहुत सारे लोगों को तकलीफ होता है कभी कभी लगाने में, तो उसको निकाल देते हैं। और ये डब्बा किसी कोई ब्रांड नहीं है, किसी के पास से बनवाया हुआ नहीं है, लेकिन बचता अच्छा है। मैं कोई भी सामान अपने दुकान पे खरीदता हूँ तो खुद पहले उसको चेक करता हूँ, मेरे को लगता है वो लायक है, मतलब सब खरीदते, सब सामान है, नहीं बचता उसको भी खरीदते हैं, लेकिन उसका कीमत कम हो जाता है, तो ये बेहतर बचता है। अच्छा सामान है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और टर्बोसोनिक जैसे कंपनी बताया, 1400 वाट इसका वाटेज है। इसका कीमत है मात्र 52,000 रुपये, ये दोनों डुअल का। अगर आप नया इसको लेने जाते हो, या टर्बोसोनिक का स्पीकर, ये कंप्लीट डब्बा, तो 90,000 1 लाख रुपये के आसपास आपको पड़ सकता है। अभी हमारे दुकान पे ये सेकंड सामान है, तो 52,000 रुपये में आपको मिलने वाला है। और ये सामान अभी यहाँ पर दुकान में दिखाया जा रहा है, दुर्ग वाली दुकान पे सामान है। आप यहाँ से लेना चाहते हो, यहाँ से ले सकते हो। अगर यहाँ से नहीं बिकता है, तो इसी तरह का जितना भी हमारे पास सामान, जो भी आप आए दिन वीडियोस वगैरह देखते हैं, यही सामान आपको हमारे एक्सपो भी देखने के लिए मिलने वाला है, वो भी लाइव डेमो के साथ। मतलब आपको वहाँ पर टेस्ट कराकर सुनाया जाएगा, आपको जमेगा तो ही आप लीजिएगा। ठीक है, तो जिनको भी ज़रूरत रहे, ये दुर्ग चिखली दुकान पे ये सामान अभी रखा हुआ है, तो दिए हुए नंबर पे आप संपर्क कीजिए। और ध्यान रखिए कि हमारा एक्सपो होने वाला है, जिसमें नया और सेकंड दोनों सामान आपको मिलना रहेगा। सायरन म्यूज़िक एक्सपो के नाम से जितने भी साउंड इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं, मतलब साउंड वाले जो लाइन के लोग हैं, धमाल वाले लोग हैं, ये सभी के लिए है। नॉर्मल व्यक्ति जो अगर डीजे का काम नहीं जानता है, डीजे का डी नहीं जानता है, उसके लिए भी ये व्यापार एक अच्छा साबित हो सकता है। कहने का मतलब ये कि वहाँ पर लकी ड्रॉ का ऑप्शन रखे हुए हैं, जिसमें 100 रुपये का आप पर्ची खरीदेंगे, 2,000 से लेकर 50,000 तक किसी प्रकार का भी आप साउंड सिस्टम से जुड़ा हुआ सामान जीत सकते हैं। तो इंतज़ार रहेगा आप सभी का आने का, 27 और 28 जून। ध्यान रखिए, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके लोगों को बताइए कि एक्सपो होने वाला है, हो रहा है सायरन म्यूज़िक एक्सपो, जिसमें आपको सेकंड भी सामान मिलना है, बेस, टॉप, क्रॉस मिक्सर, जनरेटर, लाइट, ट्रस, सभी चीज़ें। जो सामान आपको सेकंड देखने मिलेगा, वही सामान आपको नया भी देखने मिलने वाला है। जैसा पीछे देख रहे हो, जो कैबिनेट वगैरह है ना, 5 प्रकार का सिस्टम हमारे यहाँ वहाँ पर लाइव डेमो रहेगा नया। ठीक है, उसके बाद इतना सारा अपने पास सिस्टम रहेगा, शायद उम्मीद करता हूँ 40-50 तो आपको ऐसा डेमो देखने के लिए मिलेगा। और उसमें भी लिमिटेड सामान रखेंगे, एकदम पूरा सामान नहीं रखेंगे, क्योंकि पूरा चीज़ों को अपन टेस्ट नहीं करा पाते फिर। तो जिनको भी ये बेस चाहिए रहेगा, हमारे दुकान पर संपर्क कीजिए दिए हुए नंबर पर। नमस्कार, धन्यवाद।